हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। वेलकम टू माय न्यू चैनल सरकारी न्यूज जॉब। फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि जो इंडियन कोस्ट गार्ड में नाविक डीबी यानी कि डोमेस्टिक ब्रांच के लिए जो वैकेंसी आई हुई है उसमें आपको अपना ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार से फिल करना है और इस वैकेंसी में आप 10th पास से अप्लाई कर पाएंगे और भारत के किसी भी कोने से आप इस भर्ती में आवेदन कर पाएंगे, यानी कि इसमें ऑल इंडिया वैकेंसी भी आई हुई है। तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आप हमारी वेबसाइट पर आना चाहते हैं तो मैंने इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जैसे आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको वहाँ पर एक लिंक मिलेगा। अगर आप उस लिंक पर क्लिक करते हैं तो आप इस वेबसाइट पर विजिट हो जाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको हमारी वेबसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ पर चेक करना है। आप यहाँ से भी इस पेज पर आ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है कोस्ट गार्ड नाविक डीबी ऑनलाइन फॉर्म, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर सिंपल आ जाना है जहाँ पर लिखा हुआ है लेटेस्ट जॉब। इसी सेक्शन में आपको यहाँ पर मिलेगा नीचे कोस्ट गार्ड नाविक डीबी रिक्रूटमेंट 2019। आप कहीं से भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जो कि जो वैकेंसी आई हुई है उस भर्ती की आपको यहाँ पर संपूर्ण डिटेल आपको मिल जाएगी। अब देखिए फ्रेंड्स, जिसका रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन नेम है वो इंडियन कोस्ट गार्ड मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की ओर से नोटिफिकेशन जारी हुआ है, यानी कि इसकी ओर से भर्ती चलेगी। जो फ्रेंड्स यहाँ पर इसकी इंपॉर्टेंट डेट है आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। 30 अक्टूबर 2019 से ये फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो चुके हैं। जो यहाँ पर लास्ट डेट मिलेगी आपको अप्लाई करने के लिए 8 नवंबर शाम के 5 बजे तक आप इसमें आवेदन भी कर पाएंगे। यहाँ पर आप किसी भी कैटेगरी से अगर बिलोंग करते हैं तो फ्री में आवेदन कर पाएंगे, यानी कि इस भर्ती में आपको कोई फीस नहीं होगी सभी कैटेगरी के लिए। जॉब लोकेशन जो आपका रहेगा ऑल ओवर इन इंडिया, यानी कि पूरे भारत में वो कहीं भी ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। अगर फ्रेंड्स हम इसके एज लिमिट की बात करें तो आप 18 ईयर से लेकर 22 ईयर के बीच में अगर आपकी आयु है तो आप इस भर्ती में आवेदन कर पाएंगे, यानी कि जो आपकी एज होना चाहिए 18 ईयर से लेकर 22 ईयर के बीच में होना अनिवार्य है। अगर आपको यहाँ पर ये मालूम नहीं है तो आप यहाँ पर मैंने डेट ऑफ बर्थ भी बताई हुई है। 1 अप्रैल 1998 से लेकर 31 मार्च 2002 के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ आती है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। आपको यहाँ पर 5 ईयर का और 3 ईयर की छूट भी दी जाएगी ओबीसी और SC/ST वालों को। जो यहाँ पर टोटल पोस्ट मिलेगी यहाँ पर नोट मेंशन, यानी कि नहीं बताया हुआ है कि यहाँ पर इसमें कितनी टोटल पोस्ट आई हुई है। जो यहाँ पर आपको पोस्ट नेम मिलेगा, यहाँ टोटल आपको यहाँ पर 2 प्रकार की वैकेंसी दी गई है, कुक और यहाँ पर स्टुअर्ड यानी कि प्रबंधक के लिए आपको यहाँ पर वैकेंसी दी गई है। अप्लाई मोड जो होगा ऑनलाइन मोड से आपको अपना आवेदन करना होगा। हु कैन अप्लाई, तो आप इसमें किसी भी स्टेट से आवेदन कर पाएंगे। जो इसका पे स्केल रहेगा 21,700 रुपये पर मंथ तक का रहेगा। यहाँ पर हमारी वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा जो कि इसका फिजिकल डिटेल होगी, यानी कि आपको 1600 मीटर की रनिंग 7 मिनट में कंप्लीट करनी होगी। 20 आपको उठक बैठक भी लगानी होगी, 10 आपको यहाँ पर पुशअप भी लगानी होगी। जो आपकी हाइट होना अनिवार्य है 157 सेंटीमीटर आपकी हाइट होना कम से कम अनिवार्य है। जो आपकी चेस्ट होनी चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए 5 सेंटीमीटर का, उसमें आपको फुलाव भी होना अनिवार्य। इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा ये आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। रिटन एग्जाम और फिजिकल टेस्ट आपका रहेगा। अगर हम इसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर अगर आप जनरल कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर 10वीं में पास होना अनिवार्य है 50% अंकों के साथ। अगर आप SC/ST कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर 5% की छूट मिल जाएगी, यानी कि अगर आपके 45% है और जो SC/ST कैंडिडेट है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको हमारी वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर मिलेगा सम इम्पोर्टेंट लिंक्स और यहाँ पर मिलेगा अप्लाई ऑनलाइन। अगर आप इसका नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर जहाँ पर लिखा हुआ है डाउनलोड ऑफिशियल नोटिफिकेशन, आपको यहाँ पर क्लिक करके इसका नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमें करना है ऑनलाइन आवेदन, तो ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जो कि इंडियन कोस्ट गार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट होगी। अब देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं जो इसका एडवर्टाइजमेंट है, यानी कि जो जिन्होंने ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है नाविक डोमेस्टिक ब्रांच 2020 बैच के लिए यहाँ पर ये आवेदन ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, जो यहाँ पर इसका ऑनलाइन आवेदन रहेगा यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है 30 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट भी यहाँ पर इन्होंने मेंशन की गई है। जो इसके लिंक है एडमिट कार्ड आने का, तो यहाँ पर 17 नवंबर से इसके एडमिट कार्ड भी आपके आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको इसी में सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पर सबसे पहले जो इसकी डिक्लेरेशन है वो आपको यहाँ पर रीड कर लेनी है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर मेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पर मेल कैंडिडेट ही रहने देना है। फिर यहाँ पर डोमेस्टिक ब्रांच है ये भी है, आपको यहीं पर रहने देना है। फिर आपको यहाँ पर आई एग्री आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और आपको फिर यहाँ से ओके करना होगा और आपको फिर से थोड़ा सा वेट करना होगा।
अब देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी पूरी की पूरी डिटेल देनी होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसको फिल करूँगा, उसके बाद आपको डिटेल वाइज बताऊँगा। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर सबसे पहले कैंडिडेट का नेम फिल करना है। तो आपको यहाँ पर जहाँ पर मैंडेटरी कॉलम है, यानी कि आपको फर्स्ट नेम तो देना ही होगा। अगर आपका यहाँ पर सेकंड या लास्ट नेम भी है तो आपको यहाँ पर फिल इस प्रकार से कुछ करना होगा। अगर आपका सिंगल नेम है तो आपको यहाँ पर पहले ही बॉक्स में अपना नेम फिल कर देना है। फिर आपको यहाँ पर अपने पापा का नाम देना है, यानी कि अपने फादर्स नेम देना है। फिर आपको यहाँ पर मदर नेम देना है। फिर आपको यहाँ पर जीमेल आईडी आपको देनी होगी। फिर आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ जिस प्रकार से मैंने फिल की हुई है इसी प्रकार से आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी होगी। फिर आपको यहाँ पर अपनी कास्ट बतानी है, यानी कि आपकी कैटेगरी बतानी है। जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जिससे भी आप बिलोंग करते हैं आपको वो यहाँ पर फिल कर देनी है। फिर आपको यहाँ पर अपना मैरिड स्टेटस बताना है कि आप अनमैरिड हो या मैरिड हो, जो भी आप हो वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। फिर आपको यहाँ पर पूछेगा कि आप EWS कैंडिडेट है, आपको येस या नो में ये बताना होगा, आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। फिर आपको यहाँ पर बताना है योर जेंडर, यानी कि आप फीमेल है या फिर मेल कैंडिडेट है। तो जो वैकेंसी है मेल कैंडिडेट के लिए तो आपको यहाँ पर मेल ही फिल रहने देना है। फिर आपको यहाँ पर पूछेगा कि आपको तैरना आता है, तो आपको यहाँ पर येस या नो में ये भी बता देना है। इतनी डिटेल फिल करने के बाद आपको उसमें थोड़ा सा नीचे डाउन आ जाना है। फिर आपको यहाँ पर पूछेगा कि आप स्पोर्ट पर्सन है, तो आपको यहाँ पर येस या नो में ये भी बता देना है। फिर आपको यहाँ पर पूछेगा कि आपके कोई रिलेटिव यानी कि पापा या भाई कोई इंडियन कोस्ट गार्ड में जॉब करते हैं, येस या नो में ये भी आपको यहाँ पर बताना है। फिर आपको यहाँ पर बताना है कि आपके पापा गवर्नमेंट जॉब से रिटायर तो नहीं है, वो भी आपको यहाँ पर येस या नो में जवाब देना है। अगर आप यहाँ पर येस करते हैं तो फिर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा कि जो आपके पापा या भाई है वो यहाँ पर किस जॉब में यानी किस विभाग में है, इंडियन कोस्ट गार्ड में, आर्मी में, एयरफोर्स में या नेवी में, जो भी आप हो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने नो कर दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर परमानेंट एड्रेस फिल करना है, यानी कि जहाँ पर आपका जन्म हुआ है तो आपको यहाँ पर वो फिल करना है। अगर आपका कोरेस्पोंडेंस चेंज है तो आपको यहाँ पर क्लिक करके अपना यहाँ पर अलग फिल कर देना है। नहीं तो अगर आपका दोनों ही सेम है तो आपको यहाँ पर कुछ भी फिल करने की आवश्यकता नहीं है। फिर फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर चॉइस सेंटर करना होगा। तो जहाँ पर एग्जाम सेंटर रहेगा आपको यूपी में रहेगा, नोएडा में, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। यानी कि जो आपका सेंटर होना है वो एक ही जगह का रहेगा, नोएडा में। आपको उसमें कोई भी सिलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा। फिर आपसे पूछेगा कि आपके पास NCC सर्टिफिकेट है, अगर है तो आपको यहाँ पर बताना है कि कौन सी ग्रेड का है, A है, B है, C है, या फिर आपके पास नहीं है तो आपको यहाँ पर नन फिल कर देना है। तो यहाँ पर मैंने नन पर क्लिक किया। फिर आपको यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन बतानी होगी। अब देखिए फ्रेंड, जो यहाँ पर इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी तो आपको यहाँ पर हमारी वेबसाइट पर यहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। 10वीं पास होना अनिवार्य है। अगर आप जनरल कैंडिडेट है तो आपके 50% अंक होना अनिवार्य है। अगर आप SC/ST कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर 5% की छूट मिल जाएगी। तो जो आपकी 10वीं पास होनी चाहिए वो अगर 45% अंक है और आप SC/ST कैंडिडेट है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे, यानी कि 10वीं पास होना अनिवार्य है। तो आपको यहाँ पर इसमें थोड़ा सा नीचे डाउन आने के बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले यानी कि आप 10वीं की डिटेल दे दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर आपको यहाँ पर अपना पासिंग ईयर बताना है। फिर आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर बताना होगा। सर्टिफिकेट नंबर आपको कहाँ पर मिलेगा, जैसे कि आपकी मार्कशीट मिलेगी, जैसे कि यहाँ पर यूपी बोर्ड से है तो आपको यहाँ पर चेक करना है। आपको यहाँ पर इसमें प्रमाण पत्र क्रमांक जहाँ पर दिया गया है तो आपको यहाँ पर ये वाला फिल करना है। अगर किसी को नहीं पता है तो आप यहाँ पर रोल नंबर भी फिल कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, इतनी डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ पर बताना हो कि आप किस बोर्ड से आपने जो 10वीं है किस पास की हुई है, तो आपको यहाँ पर वो फिल करना है। फिर आपको यहाँ पर टोटल मार्क बताने हैं। फिर आपको यहाँ पर कितने मार्क आपने प्राप्त किए हैं, यानी कि आपको यहाँ पर फिल कर देना है जितने आपके प्राप्तांक है। फिर आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक आपकी परसेंटेज निकल कर आ जाएगी। अगर आप यहाँ पर कुछ अपनी अलग योग्यताएं भी देना चाहते हैं, यानी कि 12वीं, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन देना चाहते हैं तो आप वो भी आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पर अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा। जो आपका फ़ोटो का साइज़ होना चाहिए वो 10 से 40 KB के बीच में होना चाहिए। जो आपके सिग्नेचर है वो 10 से 30 KB के बीच में होना अनिवार्य है। जो आपका फ़ोटो का बैकग्राउंड होना चाहिए वो लाइट कलर का होना चाहिए। जो आपका सिग्नेचर है वो ब्लैक पेन से हो तो बेस्ट रहेगा। तो यहाँ पर मैं जल्दी से ये दोनों चीज़ें अपलोड कर देता हूँ।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर दी, यानी कि अटैच कर दिए हैं। करने के बाद फिर फ्रेंड्स यहाँ पर जो अगला ऑप्शन आएगा, यहाँ पर आपको यहाँ पर ऑप्शनल है, यानी कि आप दे भी सकते हैं। अगर आपका मन नहीं है तो आप नहीं देंगे, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप सर्विस कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर यस जरूर करना होगा। फिर आपको यहाँ पर अपना डिपार्टमेंट भी चूज़ करना है। फिर आपको यहाँ पर कहाँ से आप बिलोंग करते हैं वो भी आपको यहाँ पर बताना होगा। फिर फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपना पैलेस फिल करना है, और यहाँ पर जो कैप्चर कोड आ रहा है ये वाला आपके सामने हर बार नया आएगा, आपको यहाँ पर फिल कर देना है। तो यहाँ पर मैं जल्दी से डिटेल फिल कर लेता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सभी डिटेल फिल कर दिया। करने के बाद आपको एक बार चेक करना है, ऊपर से आप चेक कीजिए, क्योंकि इसके बाद आप इसमें कोई मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे, यानी कोई संशोधन भी आप नहीं कर पाएंगे। तो आपको यहाँ पर चेक करना है। अगर आपको लगता है कि आपने सभी के सभी डिटेल बिल्कुल सही फिल की हुई है तो आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक मैसेज मिलेगा कि आप अब इसके बाद अगर आप यहाँ पर सबमिट करते हैं तो फिर आप इसमें कोई मॉडिफाई यानी कोई संशोधन नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। अब देखिए फ्रेंड, जो आपका फॉर्म है यानी कि जो आपका एप्लीकेशन स्टेटस है वो आपके सामने आ चुका है। आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, जो उसका रजिस्ट्रेशन है आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर जो आपका प्रिंट है आपको यहाँ से निकालना होगा। अगर आप इसको क्लोज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लोज यहाँ पर विंडो लिखा हुआ है, यानी कि जो आपका फॉर्म है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आपको यहाँ से इसका प्रिंट निकाल के रख लेना है। जब भी इसके एडमिट कार्ड आएंगे तो आपको हमारे चैनल पर सबसे पहले वीडियो मिल जाएगा किस प्रकार से आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर प्रिंट सेव करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है, प्रिंट एप्लीकेशन। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ एक नया पेज ओपन होगा, जो कि आपके यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म की जो प्रिंट है वो आपके सामने आ जाएगा। आपको यहाँ पर इसमें चेक करना है, जैसे कि आपकी ईमेल आईडी हुई यहाँ पर आपको मिल जाएगी, मोबाइल नंबर आपको यहाँ से मिल जाएगा, जो भी आपने यहाँ पर फिल किया हुआ है आपकी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। फिर आपको यहाँ पर कंट्रोल पी करना है। कंट्रोल पी जैसे ही करेंगे तो आपके सामने कुछ यहाँ पर अपने आप ऑप्शन आ जाएगा कि आप इसको पीडीएफ में सेव करना चाहते हैं या गूगल ड्राइव में सेव करना चाहते हैं। तो हम करना चाहते हैं पीडीएफ में, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर लोकेशन मांगेगा कि आपको जो सेव करना है कहाँ पे करना है। तो यहाँ पर आप इसका नाम देख सकते हैं, यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन के नाम से अपने आप ही आया हुआ है, तो आपको यहाँ पर सेव कर देना है। जैसे आप सेव करेंगे तो आपके जो स्क्रीन है उस पर यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन के नाम से आ चुका है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो आपका प्रिंट है वो आपके सामने आ चुका है। अगर फ्रेंड्स आपका अब भी कोई क्वेश्चन है तो वीडियो कमेंट बॉक्स से पूछे, मैं जरूर रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।